दोस्तों ये है इतना बड़ा बीजोरे का पौधा जो नींबू की तरह ही होता है। आप इसके एक बारी फल देख लीजिए। इसका फल ऐसा होता है, ऐसा ऐसा। और यहाँ अंदर उसके फ्लावर लगे हैं, देख सकते हो आप। उसके फ्लावर होते हैं ऐसे ऐसे कुछ उसके फ्लावर होते हैं। मैं एक मिनट आपको ये पूरा हमारा प्लांट कितना बड़ा है वो दिखा देती हूँ। देखो कितना बड़ा है बीजोरे का प्लांट।